हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस, मैं अपनी बाइक में करा रहा हूँ साइलेंसर का काम। जो साइलेंसर की आवाज़ थी, फट फट की आवाज़ जो आती थी, जाली फट गई थी, उसी को ठीक करा रहा हूँ। और ये शकील भाई कर रहे हैं अपनी बाइक में काम। तो देखिए, नीचे मैंने होल करा दिया है और अब ऊपर होल करा रहा हूँ। तो गाइस चलिए, मैं पहले आपको इसका पहले वाला साउंड चेक करा दूँ, उसके बाद आपको आगे की वीडियो दिखाऊँगा। आप लोग चेक करिए, थ्रोटल देना। ये देखो जो आवाज आ रही है ना, So hey guys, back again another video. This is Arun and welcome to my YouTube channel Arun Rider UP80। तो कैसे हो आप सब लोग? होप कि सब लोग बढ़िया ही होंगे। और इस वीडियो को बनाने का मकसद यह है कि मैंने एक वीडियो पहले डाली हुई थी, 1 साल उसको कंप्लीट हो चुके हैं, और उसमें मैंने बताया था TVS Apache 160 और उसका साइलेंसर की आवाज़ जो चेंज हो जाती है वो कैसे सही करानी है, कैसे सही करनी है। आज उसी के ऊपर ये दूसरी वीडियो होने वाली है। तो आज मैं फिर से आपको यही चीज़ बताने वाला हूँ दोबारा से, कैसे आपको इसकी आवाज़ सही करनी है। क्योंकि इसका साउंड ना बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है। जैसे ही हमारी बाइक चलती है 10-15 से 20 हज़ार, उसके बाद इसकी साउंड चेंज हो जाती है। बिकॉज इसका साइलेंसर जो हेड से स्टार्ट होता है उसमें ना डबल पाइप आती है, एक अंदर आती है और एक इसके ऊपर आती है। अंदर वाली पाइप ना टूट जाती है कैसे भी जला के, और उसके बाद बाइक का ना साउंड होता है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है। चलो तो आज मैं इसका सॉल्यूशन बताता हूँ आपको कैसे इसको सही करना है। और दूसरी बात, इस पे ना बहुत ज़्यादा कमेंट आ रही हैं गाइस लोगों की कि भाई आपने कैसे सही कराया, हम यहाँ से हैं, उड़ीसा से हैं, कोई मुंबई से है, कोई तमिलनाडु से है, कोई असम से, मतलब इतनी दूर दूर के लोगों के यार कमेंट से ना। तो भाई मैं सोच रहा हूँ कि दोबारा वीडियो बनाऊँ और प्रॉपर आप जहाँ पे हो वहीं पे बाइक सही करा लो। तो गाइस चलो आपको कैसे अपनी TVS Apache 160 का साउंड जो है सही करना है। आपने देखा होगा इसका साउंड बिल्कुल चेंज हो जाता है भाई। 10,000-15,000 चलने के बाद ये वाली प्रॉब्लम आ रही है TVS Apache 160 में, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा साइलेंसर की जो साउंड होती है वो एकदम चेंज हो जाती है यार, मतलब बहुत बेकार साउंड करती है, मन भी नहीं करता बाइक चलाने का। तो मैंने क्या काम कराया है इसमें, चलो मैं आज आपको बताता हूँ। गाइस ये जो पाइप देख रहे हो ना आप, जो हेड से अपनी पाइप आ रही है एग्जॉस्ट वाली, ठीक है, आपको इसमें कुछ नहीं कराना भाई। वेल्डिंग से, गैस वेल्डिंग से इसमें एक होल यहाँ पे करा देना है, दूसरा होल यहाँ पे करा देना है, और कुछ भी नहीं कराना, ठीक है। एक होल जब होल कराओ गैस वेल्डिंग से ही होल हो जाएंगे। उसके बाद इसको थोड़ी सी वो थोड़ी लेके ना उससे थोड़ा सा इसको ठोक देना, उनसे बोलना है इसको ठोक दो अंदर की साइड थोड़ा थोड़ा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, दोबारा से गैस वेल्डिंग लेना, उनसे जिससे कराओ बोल देना कि गैस वेल्डिंग से पहले इसको इसमें होल करो, ठोको, और उसके बाद दोबारा से गैस वेल्डिंग से इसको भरवा लेना अच्छे से। लीक नहीं रहनी चाहिए गाइस, लीक कहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं से बहुत गंदी आवाज़ आती है उससे भी, ठीक है। तो लीक नहीं रहना चाहिए, अच्छे से इसको भरवा देना। ऐसा ये काम कराने से आपकी TVS Apache 160 का मैं गारंटी देता हूँ ये साउंड बिल्कुल चेंज हो जाएगा और एकदम स्मूथ साउंड हो जाएगी, जैसी आपकी साउंड शोरूम से आती है। TVS Apache 160 का जो साउंड चेंज होता है ना, जो जाली फटने की आवाज़ होती है, मेन कारण क्या है इसका मैं आपको समझाता हूँ आज। इसकी जो पाइप आती है ना, इसकी जो एग्जॉस्ट वाली जो पाइप आ रही है वहाँ से, इस पाइप में यहाँ तक 2 पाइप आती है यहाँ तक, ठीक है। 2 पाइप आती है, तो एक जो अंदर वाली पाइप होती है ना वो वही जल के वो वही टूट जाती है, मतलब ये सोच लो गल जाती है वो। जैसे कि किसी चीज़ पे हम आग में डाल देंगे ना तो ऐसे गल जाती है, ऐसे ही वो बिल्कुल कोयला बन जाती है, अंदर टूट जाती है वहाँ से। इसके बाद उसकी ना साउंड चेंज हो जाती है। तो आप ये काम करा लेना जो मैंने कराया है, और गारंटी दे रहा हूँ आपकी बाइक की साउंड बिल्कुल सही हो जाएगी जैसे न्यू शोरूम से आती है। तो चलिए एक बार मैं अपनी बाइक की साउंड सुना दे रहा हूँ भाई। मेरी बाइक को 5 ईयर्स कंप्लीट हो चुके हैं, और एक यही प्रॉब्लम मेरे को फेस करने को दिखी थी। बाकी मेरे को इसमें ऐसी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम दिखी नहीं है जो कि मेजर प्रॉब्लम मेरी बाइक में आई हो। तो एक यही प्रॉब्लम आई थी बस साइलेंसर की आवाज़ वाली, और इससे मैं बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहा था। मैं सोच रहा था यार मैं क्या करूँ भाई, ठीक है, मैं सच में यही सोच रहा था मैं क्या करूँ, ऐसी कौन सी प्रॉब्लम आ गई मेरी बाइक में जो कि इतना ज़्यादा इरिटेट कर रही थी, बाइक चलाने का मन नहीं कर रहा था। तो भाई मैं शोरूम पे गया, शोरूम पे जाके मैंने उनसे बोला, तो बोलते हैं भैया 13,000 का न्यू साइलेंसर है, डलवा लो। मैं कहा 13,000 का साइलेंसर मैं न्यू क्यों पड़वाऊँ, ठीक है। तो मैं वहाँ से वही चला आया, और इंश्योरेंस में मेरी बाइक तब थी नहीं,
ठीक है। इंश्योरेंस में अगर होती तो मैं करवा लेता, कि इंश्योरेंस में भाई ज़्यादा अपना खर्चा नहीं आता। तो भाई जिनका इंश्योरेंस खत्म हो गया है, अब उनकी बाइक में ये प्रॉब्लम आई है TVS Apache 160 में, तो आप लोग ये काम करा लो। बस 100 रुपये का काम है भाई, गैस वेल्डिंग से। बस आप ये 2 होल करवा लो, ये 2 होल करवा लो अपनी पाइप में, और उसके बाद इनको गैस वेल्डिंग से दोबारा भरवा लेना अच्छे से, ठीक है। उसके बाद आपकी बाइक की बिल्कुल साउंड स्मूथ हो जाएगी, जैसी बाइक न्यू आती है सेम वैसी ही हो जाएगी। तो चलो मैं एक बार आपको ना साउंड चेक करा देता हूँ इसकी कैसी है। साउंड चेक करना। होपफुली आपने साउंड चेक कर ली होगी और देखा होगा साउंड कैसी आ रही है। बिल्कुल भी जाली फटने वाली आवाज़ नहीं रही है मेरे बाइक में। और मैंने बस यही काम कराया भाई, होल करवाए थे, ठीक है। मेरी पुरानी वाली वीडियो देख सकते हो आप लोग। मेरा मेन पर्पज़ यही है इसको वीडियो बनाने का, क्योंकि पुरानी वाली वीडियो में ना बहुत सारे कमेंट हैं, और कमेंट भी यहाँ से नहीं है भाई, कमेंट ना बहुत बहुत दूर दूर से लोगों के हैं। कोई उड़ीसा से, कोई गुजरात से है यार, कोई राजस्थान से है, मतलब अलग अलग स्टेट से लोग जब कमेंट कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं भैया कि हम आपके पास आ जाएंगे और हमारी ये प्रॉब्लम सही करा देना। तो यार आपको यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, अब जहाँ हो वहीं पे बस गैस वेल्डिंग वाली दुकान देख लो, और मैंने जैसे काम कराया है एक बार उनको समझा दो जिससे आप कराओ, उसके बाद ये करवा लो, ठीक है। प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है। और होप करता हूँ कि ये वीडियो अच्छी लगी होगी और शायद आपकी प्रॉब्लम इस पर सॉल्व हो जाएगी। अगर सॉल्व हो जाए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना, लाइक करना वीडियो को, ठीक है, शेयर भी कर देना, और एक कमेंट्स करके ज़रूर जाना कि भाई हमारी बाइक अपनी सही हो चुकी है। मेरे को अच्छा लगेगा भाई, मैंने जो काम कराया है और इससे कराने से जो मैं यूट्यूब पे डाल रहा हूँ तो आप लोग के काम तो आ रही है, इसलिए वीडियो को कमेंट करके ज़रूर जाना। तो मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में अच्छी वीडियो में। टिल देन बाय बाय, हैव अ नाइस डे।